मिस रूनी जी, आपको कोई दिल से याद किया है। रूनी मैम, अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए ना। हेलो मिस रूनी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपकी बहन का कॉल आ रहा है रूनी जी, कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना। हेलो मिस रूनी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपके जान का कॉल आ रहा है रूनी जी, कृपया फ़ोन उठाइए। रूनी मैम, प्लीज़ पिक अप द कॉल, आपका फ़ोन बज